एमिरेट्स अपने एयरक्राफ्ट्स को हर 7 साल के बाद रिपेंट करते हैं और एमिरेट्स जैसी बड़ी एयरलाइंस के प्लेन्स को रिपेंट करना एक बहुत बड़ा और टेक्निकल प्रोसेस होता है। एयरबस A380 या बोइंग 777 को रिपेंट करने के लिए आमतौर पर 25 से 30 लोगों की स्पेशलाइज्ड टीम लगती है। इस टीम में पेंटर्स, इंजीनियर्स, सेफ्टी इंस्पेक्टर्स और ग्राउंड क्रू भी शामिल होते हैं और रिपेंटिंग में तकरीबन 7 से 13 दिन लग जाते हैं, क्योंकि पुराने पेंट को स्ट्रिप करने, सरफेस को ट्रीट करने, फिर नए डिजाइन के मुताबिक पेंट और डिकेज लगाने में काफी वक्त लग जाता है। अगर एमिरेट्स के A380 को रिपेंट किया जाए तो उसमें तकरीबन 3600 लीटर पेंट इस्तेमाल होता है। मतलब कि एक प्लेन को रिपेंट करना एक इंडस्ट्रियल लेवल प्रोजेक्ट बन जाता है। सबसे पहले प्लेन को एक स्पेशल हैंगर में ले जाया जाता है जो इतना बड़ा होता है कि उसमें पूरा एक A380 फिट हो जाए। फिर प्लेन के इंजन, सेंसर्स और एंटीनास को कवर किया जाता है और कुछ हिस्से प्लेन से निकाल भी लिए जाते हैं ताकि उन पर पेंट ना लगे। वैसे तो एयरबस A380 का सरफेस बहुत बड़ा होता है,